क्या नाम है आपका? दिव्या वर्मा नाम से। दिव्या वर्मा। कुछ बताएं अपने बारे में दिव्या। सर मेरा नाम दिव्या वर्मा है। मैं यहाँ रायपुर में कुछ सालों से रह रही हूँ अपने फैमिली के साथ। छोटी सी फैमिली है मेरी। ओके। और मैं 12th तक पढ़ी हूँ। आगे की पढ़ाई काफ़ी लॉन्ग टाइम बाद कंप्यूटर का एजुकेशन लिया है यहाँ पे। ओके। सर बचपन में मैं अपने वहाँ जांजगीर ज़िले में पढ़ी हूँ गवर्नमेंट स्कूल में 10th तक। ओके। 5 तक अपने गांव के गवर्नमेंट स्कूल में, फिर अपने पास के गांव के स्कूल में 6 से 10 तक, फिर 11 और 12 का एक और दूसरे स्कूल, मतलब 3 स्कूल चेंज की सर। 3 स्कूल चेंज की। हाँ ठीक है। और ये कंप्यूटर में क्या क्या जानती हो आप? सर MS एक्सेल, पावर पॉइंट, एडवांस एक्सेल और MS वर्ड। एडवांस एक्सेल में क्या क्या जानती हो, क्या क्या फॉर्मूला जानती हो आप? सर एडवांस एक्सेल में इफ़ का फॉर्मूला होता है और सब टेबल है, सब टोटल है और गोल सिक है और पाइवट टेबल और सम इफ, काउंट इफ। ओके। और वी लुकअप वगैरह भी जान देती हाँ हो? सर वी वी लुकअप और एच लुकअप में फ़र्क क्या होता है? सर वी लुकअप यानी कि वर्टिकली उसको ढूंढना होता है किसी भी बायोडाटा में, अगर पर्टिकुलरली कुछ ढूंढना है तो। और हॉरिजॉन्टल में हॉरिजॉन्टली यानी कि आड़ा आड़ा में। हाँ ऐसे सर। ठीक। भारती, आपको टाइपिंग वगैरह भी आता है क्या? हाँ सर कम है, मेरा स्पीड ज़्यादा नहीं है। ओके। हाँ तो इंग्लिश या हिंदी? इंग्लिश में ज़्यादा है सर। इंग्लिश में। हिंदी भी आता है आपको? हाँ हिंदी आता है सर, पर थोड़ा कम है उसमें। ठीक है।